Auscultation में main thing you want to hear the vowel sounds. You want to hear the vowel sounds. Main thing you want to देख जाती है that is vowel sounds. You should place your stethoscope just below and to the right of the umbilicus. Just below and to the right of the umbilicus. आप stethoscope रखेंगे और पूरे 1 मिनट तक उसमें देखेंगे vowel sounds आ रहे हैं कि नहीं आ रहे. ठीक है, अगर टाइम है तो, अगर टाइम शॉर्ट है फिर बस आगे तो बस ठीक है. अगर नहीं है टाइम शॉर्ट बाद में आराम से रिलैक्सली आप एग्जामिन कर रहे हैं तो पूरे 1 मिनट तक करें. लेकिन अगर शॉर्ट केस में आपको कमांड यूज देगा ऑस्कल्टेट उसे 1 मिनट तक 1-2 मिनट का शॉर्ट केस होता है तो 1 मिनट ये सुनते रहेंगे तो उसमें चले जाएगा. नॉर्मली 3 to 5 पर मिनट होता है. 3 to 5 पर मिनट vowel sounds होती है. नहीं ऐसा कोई नहीं होता. vowel sounds आपको नॉर्मली मिल रहे हैं 3 to 5 जब सिस्टम सपोज टू बी नॉर्मल. उससे फर्क नहीं पड़ेगा. आपको सिर्फ सिग्निफिकेंस ये है कि vowel sounds नहीं आ रहे हैं. व्हाट इज द कॉज? अगर vowel sounds नहीं आ रहे हैं पैरालिटिक ES ऑब्स्ट्रक्शन में इनिशियली तो एक्सैजरेट हो जाती है तो फिर करने के लिए खत्म हो जाती है. राइट. लेकिन पैरालिटिक ES है किसी भी वजह से फॉर एग्जांपल लेफ्ट राइट इम्बैलेंस हो गया लॉन्ग टर्म हो गया या पोस्ट डायनल डिस्टेंशन हो गया पोस्ट ऑपरेटिव भी हो गया. दिस vowel sound की पार्ट होती है सर्जरी जब पेशेंट ऑपरेट होता है ऊपर आता है उसको NPO कर दिया जाता है. दिल पर और उसको खाना पीना बंद कर दिया जाता है. खाना पीना शुरू तब किया जाता है जब उसके vowel sounds आने शुरू होते हैं. vowel sounds से ये ड्यूटी लगाते हैं जब जाकर सुनो vowel sounds इसके आ रहे हैं कि नहीं आ रहे. अगर vowel sound जब तक नहीं आ रहे तब तक उसको खाना पीना अलाउ नहीं होता. जैसे खाना पीना अलाउ होता है तो vowel sounds आने तब तो उसको सिर्फ अलाउ कर दिया जाता है. राइट. यू वांट टू हियर 5 मिनट में हम कितना टाइम जैसे बहुत साथ के घूमने के लिए तो मैंने कहा सुनता लंबा टाइम देने की जरूरत है. बस वहाँ पर रखें vowel sound एक भी आ जाता तो हटा दें. और आप ये बताएंगे तो vowel sound ऑडिबल नंबर नहीं बताए. नॉर्मली 15-20 सेकंड तक आएगा जरूर आएगा. 15-20 सेकंड तक क्लास में आएगा. क्लास में जो केस होता है पेशेंट को NPO ये सर्जी का जो पेशेंट होते हैं सर्जरी करा के आते हैं उनको NPO खाना पीना बंद कर दिया जाता है. जब तक उसके vowel sounds आते नहीं हैं तब तक उसका खाना पीना बंद कर दिया जाता है. ठीक है. तो जब भी पेशेंट सर्जरी उसके बार बार उस vowel sounds को लेकर आते हैं. जब तक vowel sounds नहीं आ रहे हैं तो तब तक उसका खाना पीना अलाउड नहीं होगा. जैसे vowel sounds आने शुरू हो जाएंगे तो उसका खाना पीना अलाउड होगा. इंक्रीज फिर डायरिया हो सकता है. यहाँ ये फेज ऑफ इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकते हैं. आइडियली सबसे ज़्यादा इलियोसिकल जंक्शन यहाँ पे पेरिस्टाल्टिक सबसे मैक्सिमम यहाँ पर ही होती है. इलियोसिकल जंक्शन होता है ना वहाँ पे तो इस वजह से आइडियली सबसे ज़्यादा पेरिस्टाल्टिक वेव्स वहाँ पर ही आती है. बाकी जगह को सुन सकते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा vowel sounds वहाँ पर ही होती है. तो जब वहाँ पर एब्सेंट है दिस मीन्स पेशेंट इज गॉट पैरालिटिक ES. ठीक. तो सबसे पहले तो vowel sound सुनेंगे. इसके अलावा क्या सुन सकते हैं ऑस्कल्टेशन में? यू वांट टू हियर द रीनल आर्टरी. जस्ट अबव द अम्बिलिकस आप स्टेथोस्कोप रखेंगे कि आपको शू की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही. हमें नहीं आ रही. लेकिन अम्बिलिकस के ऊपर दोनों साइड पे या एक साइड पे अपना शू की आवाज़ आ रही है. जिसमें पेशेंट हैज गॉट रीनल आर्टरी स्टेनोसिस. तो अगर कोई पेशेंट हाइपरटेंशन का पेशेंट है ब्लड प्रेशर कंट्रोल में नहीं आ रहा उसको शू की आवाज़ आ रही है अम्बिलिकस के ऊपर तो आप आँखें बंद करके कहते हैं कि इसको रीनल आर्टरी स्टेनोसिस है. इसी वजह से उसको हाइपरटेंशन. सर ये सेकेंडरी टू डायबिटीज हो सकता है. सेकेंडरी डायबिटीज रीनल आर्टरी स्टेनोसिस नहीं होती. ये ज़्यादातर या तो कंजेनाइटल होती है या दूसरा किसी वजह से फाइब्रोमस्कुलर हाइपरप्लेजिया हो जाए किसी वजह से फिर रीनल आर्टरी स्टेनोसिस. सेकेंडरी डायबिटीज में एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकती है. एथेरोस्क्लेरोसिस होती है लेकिन रीनल आर्टरी में ज़्यादा एथेरोस्क्लेरोसिस नहीं होती. तो इट्स वेरी रेयर इन डायबिटीज. चलिए तो आप रीनल आर्टरी पूरी सुनेंगे. अगर आपको लिवर इनलार्ज मिला था तो उसके ऊपर भी आप स्टेथ रख के हेपेटिक पूरी सुनेंगे.
हेपेटिक हुई है, लिवर इलाज मिला था तभी स्टेट रखेंगे, लिवर इलाज नहीं था तो स्टेट रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि if the patient has got hepatocellular carcinoma, you will get bruit for the liver. This is said to be hepatic bruit. स्प्लीन अगर आपको इलाज मिली थी तो उसके ऊपर स्टेट रख के पेशेंट को बोलेंगे लंबे लंबे सांस लो, you will get splenic rub. अगर स्प्लीन इन्फ्लेम्ड है, स्प्लीनाइटिस इसको बोलते हैं, स्प्लीनाइटिस, स्प्लीन इन्फ्लेम्ड है, you will get splenic rub. अगर आपको कैपेट मेडुसी मिली थी तो इसके ऊपर भी स्टेट रखेंगे, इसको बोलते हैं वीनस हम्प. वीनस हम्प, कैपेट मेडुसी अराउंड द अम्बिलिकस, अगर आपको वेन्स डायलेटेड मिल रही हैं उसके ऊपर भी आप स्टेट रखेंगे, तो जैसे पानी फ्लो करता है पाइप्स में से, तो इस तरह से कंटिन्यूअस साउंड आपको सुनाई देगा. तो दिस इज सेड टू बी वीनस थिंग. मेन थिंग इज जस्ट यू वांट टू हियर द माउथ साउंड्स. लेकिन अगर आपको कमांड या ऑस्कल्टेशन की मिली है तो ब्राइकेस के ऊपर भी स्टेट रखेंगे, मिलिनल आर्टरी स्टेनोसिस को है या नहीं है, लिवर इलाज है उसको भी स्टेट रखेंगे, हेपेटिक हुई है कि नहीं है, स्प्लीन इलाज है तो स्प्लीनिक रब सुनेंगे, और अगर वेन्स इलाज है उसके ऊपर वीनस हम्प सुनेंगे. डायरेक्शन ऑफ फ्लो, अगर वेन्स इलाज है और डायरेक्शन कैसे देखिए, दो उंगलियां रखेंगे साथ साथ, ठीक है, पहले ऊपर को प्रेस करते हुए तो छोड़ देंगे. अगर ऊपर से नीचे ब्लड फ्लो कर रहा है तो इससे सुपीरियर वेजा के वास्ते, लेकिन ऊपर को आप कंप्रेस करके छोड़ दिया फिर भी ब्लड ऊपर से नहीं आया, ऊपर आप नीचे से करेंगे, नीचे से प्रेस करके छोड़ देंगे. अगर नीचे से ऊपर ब्लड जा रहा है तो इससे सुपीरियर वेजा के वास्ते. सर ये कैपेट मेडुसी ड्यू टू पोर्टल हाइपरटेंशन, दैट इज ड्यू टू पोर्टल हाइपरटेंशन. सर ये डायरेक्शन पल्पेशन चेक करें. डायरेक्शन पल्पेशन में चेक करें, डायरेक्शन पल्पेशन में चेक करें. वही की बात, अगर आपको कमांड मिली है इंस्पेक्शन की और उसमें आपको वेन्स डायरेक्टेड मिली है, अगेन यू शुड आस्क देम दैट आई वांट टू चेक द डायरेक्शन ऑफ फ्लो, तो आप परमिशन देके फिर पल्पेशन करें. नहीं, अगर स्प्लीन इन्फ्लेम्ड होगी तो फिर उसमें मिलेगी. जैसे स्प्लीन के बहुत सारे कॉज होते हैं इलाजमेंट में, तो शॉर्ट केसेस में आपको बताएंगे. स्प्लीनोमेगाली जब पढ़ाएंगे शॉर्ट केसेस, उसमें डी बताएंगे कि स्प्लीन इलाजमेंट में उसको किस तरह से वर्कअप किया जाता है, लिवर इलाज है तो उसको कैसे वर्कअप किया जाता है.